दोस्तों अगर भेड़िए को बचपन से भी पाला जाए तब भी इसे पालतू नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि हमेशा झुंड में रहते हैं और ये झुंड में रहकर ही शिकार करते हैं। दोस्तों इनका नेचर बिल्कुल ही अलग होता है, इन्हें कैद में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। सभी जानवरों में सबसे ज्यादा एकता वुल्फ में होती है। ये अपने साथी को कभी भी मरने के लिए नहीं छोड़ते हैं, फिर चाहे हालत कितनी भी बुरी क्यों ना हो। यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि एक भेड़िया दूसरे भेड़िए को मार रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वो उसकी मदद कर रहा है। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।